आज हम बनाने जा रहे हैं यमहा का ये सबवूफर यूनिट आया है जिसका मॉडल नंबर है SW-P130। इस पीस में नो साउंड का प्रॉब्लम है। देखते हैं क्या इशू है इसमें। वर्किंग गुड हो गया है, परफेक्ट वर्किंग है। मैंने क्या किया इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल जो इसके बेसिक हैं, जो नए लर्नर्स होंगे, जो नए नौसिखिया होंगे, उनके लिए मैं बता देता हूँ जो कॉमन वोल्टेजेस इस पीस के अंदर आने चाहिए वो क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइमरी SM पावर सप्लाई, जो कि ये 12 वोल्ट के आसपास जनरेट करता है। सेकेंडरी में आता है ये जो 30 से 35 वोल्ट प्लस माइनस जनरेट करता है। अभी हम इसके कुछ वोल्टेजेस की जानकारी आपको दे देते हैं। ईज़िली हमने इसको तो बना दिया, छोटा मोटा प्रॉब्लम था, लेकिन जो न्यू लर्नर्स है जिनको प्रॉब्लम हो, दिक्कत हो, वो इस पीस को कैसे बनाएंगे, किन किन वोल्टेजेस का ध्यान में रखेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ। ऑन करता हूँ मैं इसको, थोड़ा वेट कीजिए। सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइमरी सेक्शन की, प्राइमरी ट्रांसफार्मर। ये है जो प्राइमरी ट्रांसफार्मर का जो है कनेक्शन है। हम इसकी बात करेंगे पहले। थर्टी 38 वोल्ट दिखा रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ 38 वोल्टेज। इसके रिले पे 11 वोल्ट है। यहाँ पे कुछ रेगुलेटर सिस्टम का इस्तेमाल किया है इन लोगों ने, जैसे कि आप ये देख सकते हो। अब हम बात करते हैं आउटपुट सेक्शन की। जो वोल्टेजेस जो है, सप्लाई जो है कंपलसरी है, आना चाहिए। तो ये कैपेसिटर का जो है प्लस पॉइंट है। प्लस 28 वोल्ट, माइनस 28 वोल्ट। हमारे यहाँ पे थोड़ा सप्लाई कम भी हो सकती है, यहाँ पे 30 आना चाहिए, 28 आ रहा है। तो आप जब भी आप चेक करो तो आप ये मत सोचना, थोड़ा सा प्लस माइनस ओके। सेकंड जो है ये रेगुलेटर है। प्लस 14 वोल्ट, और दूसरा यहाँ पर है
-14 वोल्ट। ये जो 14 वोल्ट प्लस माइनस है, ये जो ओपेम आईसी इस्तेमाल किया है उसके लिए है, ये उसके लिए काम करता है। अभी हम आउटपुट आईसी के वोल्टेजेस की बात कर लेते हैं। तो ये जो है पिन नंबर 1 है। आप ध्यान रखो, यहाँ पर इतनी वोल्टेजेस आनी चाहिए, थोड़ा बहुत प्लस माइनस। ये पिन नंबर 2 0 है। पिन नंबर 3 ये भी 0 है। पिन नंबर 4 -28 वोल्ट है। पिन नंबर 5 +14 वोल्टेज है। पिन नंबर 6 1.19 वोल्ट पर है। पिन नंबर 7 -1.19। पिन नंबर 8 -28। पिन नंबर 9 +28। पिन नंबर 10 00, जो कि ये स्पीकर टर्मिनस वोल्टेज है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके अंदर जो आईसी का इस्तेमाल किया है। मैं आपको दिखाता हूँ। STK 404-050। ये जो लास्ट में डैश है 50, यानी ये 50 वाट का है और ये वर्किंग गुड हो गया है। वर्किंग गुड क्यों हुआ है और हमने क्या किया है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आप देख रहे हो 330 ओम्स का रेजिस्टेंस है जो ओपन है, और ये जो है रिले के पास इस्तेमाल किया है, ये हमने न्यू डाला है। आप देख सकते हो रिले नॉट वर्किंग था, जिसकी वजह से ये इशू हुआ। अभी मैं आपको ये रेजिस्टेंस का वैल्यू चेक करके बता देता हूँ, जो कि 330 ओम्स नहीं दिखा रहा था। हमें उसके ऊपर शक हुआ तो हमने इसको चेंज किया है। एक मिनट ज़रा होल्ड कीजिए, मैं आपको बताता हूँ। ये जो है रेजिस्टेंस ओपन था, हमने इसको, मुझे भी ऐसा कुछ लगा कि कुछ आउटपुट सेक्शन वगैरह में गड़बड़ है क्या, तो हमने आउटपुट सेक्शन तक चले गए थे, लेकिन फाइनली जो है आप देख सकते हो ये 33 ओम्स का है। 33 ओम्स दिखाना चाहिए पर ये 33 ओम्स नहीं दिखा रहा है, मेगा जोन में दिखा रहा है।
और इसको हम चेक कर लेते हैं। थ्री 27 ओम्स आप देख सकते हो। अभी हम आपको म्यूजिक भी सुना देते हैं। म्यूजिक क्या सुनाएंगे, वर्किंग गुड ही था। ये जो है स्पीकर टर्मिनल स्पीकर पॉइंट पे जाता है। वर्किंग गुड, कोई इशू नहीं है। आप सुन सकते हैं, हमने इसका वूफर के अंदर कनेक्शन किया है और ये वर्किंग गुड है। साउंड हम आपको सुना रहे हैं फॉर टेस्टिंग। वर्किंग गुड हो गया है, साउंड भी अच्छी खासी है। वर्किंग गुड। डायग्राम के हिसाब से आप इसको समझना चाहते हैं तो आप इसको देख लीजिए, ध्यान दीजिए। ये जो है अपना सेकंड ट्रांसफार्मर जो, और ये जो है अपना स्मॉल जो प्राइमरी ट्रांसफार्मर है, छोटा वो है। और इसके सभी वोल्टेजेस वगैरह लिखे हुए हैं कि कहाँ पर कितना वोल्टेज आना चाहिए। आप इसको स्टडी करें, बाद में ध्यान दें इन चीज़ों पर। इसके सब चीज़ों के डायग्राम जो है इतनी आसानी से मिलते नहीं हैं, फिर भी मैंने अरेंज किया है इसको। ये अपना जो है पावर एम्प जो आईसी है, जितने वोल्टेजेस मैंने आपको पिन नंबर के हिसाब से दिखाए हैं उतने आप देख सकते हो। स्पीकर इनपुट, ये जो है इसका प्रोटेक्शन सर्किट है। अगर आउटपुट सेक्शन में कोई भी दिक्कत हो तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो आप इसके भी वोल्टेजेस ध्यान में रखें। मैं जूम ऑन कर देता हूँ थोड़ा, ताकि आपके लिए आसान हो। नेक्स्ट सर्किट की बात करें तो नेक्स्ट सर्किट पे हम जाते हैं अभी। आप ध्यान रखो कहाँ पर कितना वोल्टेज आता है, इसको आप नोट डाउन कर लो। ये काम आता है इन फ्यूचर, कभी भी ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी इशू हो तो